नमस्कार भाइयों और बहनों, मैं अपनी एक कविता आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस कविता का शीर्षक है झील, शाम और किलेटे। झील अपना थ्रेसर गाड़ रही है, हवा अपना कान साफ कर रही है, पेड़ अपनी पैंट में जिप लगा रहा है, आकाश अपनी टोपी बना रहा है, बादल अपनी भैंस का सिर धो रहा है, सूरज बस डूबने ही वाला है। सूरज की किरणें अपनी ट्यूबलाइट को देख रही हैं। झील के बीचों बीच स्थित और वहाँ सामने टीले पर बैठे हुए किलेटे दिन की विजय की पॉलिश को रात के साथ लपेट रहे हैं। घास अपनी साइकिल की घंटी में स्प्रिंग लगा रही है। झाड़ियाँ अपनी माँ की पीठ पर बहुत प्यार से और धीरे धीरे हाथ फेर रही है। सफ़ेदे के पेड़ अपने सूप में तीलियाँ लगा रहे हैं। सेमल के पेड़ अपनी गुलेल में रबड़ लगा रहे हैं। अचानक किलेटे उड़ना शुरू कर देते हैं। उड़ते हुए किलेटे विस्तार में डूबी हुई निर्भीकता की रोशनी की तरह लग रहे हैं। धीरे धीरे किलेटे डूबते हुए सूरज की तरफ जा रहे हैं। इस वक्त किलेटे सजावट से भीगी हुई सुबह की लेखनी की तरह लग रहे हैं। उड़ते हुए किलेटों की आवाज़ आकाश से धुली हुई धुन की जेब में घुसती हुई चली जा रही है। इस तरह मित्रों, मेरी ये पहली कविता समाप्त होती है। ये कविता मैंने बहुत वर्ष पहले लिखी थी और अभी कुछ दिन बाद ये कविता प्रकाशित हो जाएगी। अब मैं आपके समक्ष अपनी दूसरी कविता ढलता सूरज प्रस्तुत कर रहा हूँ। ढलता सूरज, घिरते बादल और चलती हवा इन धनुष की सांसों की आत्मीयता पर रखती है दवा। गीतों की रोशनी, नृत्य के झरने और शांति की चांदनी फैला रही है हर तरफ किरणों की काव्य कृति की वीणा। सावन का सम्मोहन, आसमान का बाहुपास और घाटी की विजय फैला रहा है खुशियों की ठंडक का सावन। स्पष्टता की वीणा, धड़कन की कविता और सुबह की चांदनी गा रही है तरंगों के ओस का गीत। सूर्य का जादू, बादल की नदी और लहरों की बुलबुल समा रही है चंद्रमा के वसंत के चिंतन में। सुंदरता की सुबह, फूलों की नवीनता और गहराई की परछाई सीख रही है हवा की बुलबुल की दोस्ती से। शांति की चांदनी, खुलेपन की जकड़न और अटखेलियों की प्रेरणा डूब रही है विस्तार की शराफत की शोभा में। इस तरह मित्रों, मेरी ये दूसरी कविता समाप्त हो रही है। अब मित्रों, मैं अपनी तीसरी कविता आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये कविता भी मैंने बहुत वर्ष पहले लिखी थी। कुछ दिनों में ये कविता प्रकाशित हो जाएगी। इस कविता का शीर्षक है झील। झील की वाकपटु मुस्कान की बुलबुल उड़ रही है वहाँ जहाँ आत्मीयता की चांदनी की माला बैठी हुई है। झील की घाटी के दीपक लहरा रहे हैं वहाँ जहाँ वादन की समाज सेवक गहराई की सजावट लहला रही है। झील के रंगों की नदी झूम रही है वहाँ जहाँ छमछम की निष्पक्ष जिंदगी के बाग खड़े हुए हैं। झील की दोस्ती की सांसें मंडरा रही है वहाँ जहाँ ताजगी की नीलिमा का चांद निकल रहा है। झील की धड़कन की फसल चमक रही है वहाँ जहाँ रात की काव्य कला की रागनी तैर रही है। झील की खुशी के हंस गा रहे हैं वहाँ जहाँ सावन की चांदनी का तालाब लिख रहा है। झील के वादन के फूल सीख रहे हैं वहाँ जहाँ सुबह की प्रसन्नता का वादन बह रहा है। इस तरह मित्रों, मेरी ये कविता भी समाप्त होती है। अब मैं आपके समक्ष अपनी चौथी कविता प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये कविता भी मैंने बहुत वर्ष पहले लिखी थी
कुछ दिनों बाद ये कविता प्रकाशित हो जाएगी। और अब मैं आपके समक्ष अपनी कविता बसंत प्रस्तुत कर रहा हूँ। बसंत का आगमन हो चुका है, आम के पेड़ों पर नई पत्तियाँ आ चुकी हैं जो टोकरी को खाट के नीचे रख रही हैं। सीमल के पेड़ों पर फूल खिल गए हैं जो स्वेटर को बोतल के पास रख रहे हैं। सफ़ेदे के पेड़ों पर छोटे छोटे फूल खिल गए हैं जो पंजाबी जूते के पास नमकीन रखते हैं। शहतूत के पेड़ों पर नई पत्तियां आ गई हैं जो टोकरी को खाट के नीचे नहीं रख रहे हैं। सूरजमुखी के कई तरह के फूल पार्कों में खिल रहे हैं। सूरजमुखी के कुछ फूल चमड़े के जूते के पास नमकीन को नहीं रख रहे हैं, तो सूरजमुखी के कुछ फूल बांस की टोकरी को खाट से दूर रख रहे हैं। कुछ पेड़ों पर अभी फूल नहीं आए हैं पर कुछ दिनों बाद आ जाएंगे। इस वक्त ज़्यादातर पेड़ों पर फूल आ चुके हैं। जो फूल छोटे छोटे हैं वे स्वेटर को बोतल के पास नहीं रख रहे हैं। जो फूल बड़े हैं वो साड़ी को रजाई के ऊपर रख रहे हैं। जो फूल गुलाबी रंग के हैं वो सिलेंडर के पास खजूर रख रहे हैं। जो फूल पीले से हैं वो साड़ी को रजाई के ऊपर नहीं रख रहे हैं। जो फूल सफ़ेद रंग के हैं वो सिलेंडर के पास खजूर नहीं रख रहे हैं। जो फूल चौड़े हैं वो खिलौने मिर्ची के पास रख रहे हैं। जो फूल पतले हैं वो रेडियो के पास चप्पल रख रहे हैं। जो फूल वृत्ताकार हैं वो खिलौना मिर्ची के पास नहीं रख रहे हैं। जो फूल त्रिभुजाकार हैं वो रेडियो के पास चप्पल नहीं रख रहे हैं। जो फूल बिल्कुल अभी अभी खिले हैं वो कॉपी के ऊपर तार रख रहे हैं। जो फूल बहुत पुराने हो गए हैं वो फूलों की छापने वाली फराक रजाई पर रख रहे हैं। जो फूल हवा से में खिलते हैं जो फूल हवा में हिलते हैं वो कॉपी के ऊपर तार नहीं रख रहे हैं। जो फूल हवा में नहीं हिलते हैं वो फूल की छाप वाली फराक रजाई के ऊपर नहीं रख रहे हैं। जो फूल चंद्रमा को देखते हैं वो गिटार पर बिंदी चिपका रहे हैं। जो फूल चंद्रमा को नहीं देखते हैं वो अपनी माँ की आँख पर चश्मा लगा रहे हैं। जो फूल शाम का इंतज़ार करते हैं वो गिटार पर बिंदी नहीं चिपका रहे हैं। जो फूल शाम का इंतज़ार नहीं करते हैं वो अपनी माँ की आँखों पर चश्मा नहीं लगा रहे हैं। जो फूल किरणों को स्पर्श करते हैं वो अपने गले में तार लपेट रहे हैं। जो फूल किरणों को स्पर्श नहीं करते हैं वो टेबल पर बस्ता रख रहे हैं। जो फूल सुबह का इंतज़ार करते हैं वो गले में तार नहीं लपेट रहे हैं। जो फूल सुबह का इंतज़ार नहीं करते हैं वो टेबल पर बस्ता नहीं रखते हैं। जो फूल रात का इंतज़ार करते हैं वो हिंदी की पुस्तक के ऊपर इंग्लिश की पुस्तक रख रहे हैं। जो फूल रात का इंतज़ार नहीं करते हैं वो तमिल अखबार सिलाई मशीन के पास रख रहे हैं। जो फूल सावन का इंतज़ार करते हैं वो हिंदी की पुस्तक के ऊपर इंग्लिश की पुस्तक नहीं रखते हैं। जो फूल सावन का इंतज़ार नहीं करते हैं वो तमिल अखबार सिलाई मशीन के पास नहीं रख रहे हैं। जो फूल हवाओं का इंतज़ार करते हैं वो तेलुगु अखबार सिलाई मशीन से दूर रख रहे हैं। जो फूल हवाओं का इंतज़ार नहीं करते हैं वो चप्पल के पर्दे के पास रख रहे हैं। जो फूल चंद्रमा की किरणों से लिपट जाते हैं वो तेलुगु अखबार सिलाई मशीन से दूर नहीं रख रहे हैं। जो फूल चंद्रमा की किरणों से नहीं लिपटते हैं वो चप्पल को पर्दे के पास नहीं रख रहे हैं। जो फूल सूर्य का इंतज़ार करते हैं वो पुरानी चप्पल को धारी वाले पर्दे से दूर रख रहे हैं। जो फूल सूर्य का इंतज़ार नहीं करते हैं वो आँखों की दवाई धागे के पास रख रहे हैं। जो फूल सितारों का इंतज़ार करते हैं वो पुरानी चप्पल धारी वाले पर्दे से दूर नहीं रख रहे हैं। जो फूल सितारों का इंतज़ार नहीं करते हैं वो आँखों की दवाई धागे के पास नहीं रख रहे हैं। जो फूल बादलों का इंतज़ार करते हैं वो खाट पर टोपी रख रहे हैं। जो फूल बादलों का इंतज़ार नहीं करते हैं वो बच्चों की तरह बड़े लोगों का कच्छा पहन रहे हैं। जो फूल आकाश की नीलिमा का इंतज़ार करते हैं वो खाट पर टोपी पे नहीं रख रहे हैं। जो फूल आकाश की नीलिमा का इंतज़ार नहीं कर रहे हैं वो बड़े बच्चों की तरह बड़े लोगों का कच्छा नहीं पहन रहे हैं। जो फूल मचलती हुई नदियों का इंतज़ार करते हैं वो रेलवे का टिकट फाड़ रहे हैं। जो फूल मचलती हुई नदियों का इंतज़ार नहीं करते हैं
वो टिकट रुमाल के पास रख रहे हैं। इस तरह मित्रों मेरी ये कविता समाप्त होती है। मेरी कविताओं को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी ये कविताएं पसंद आई हों, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। भारत अमर रहे, भारत के लोग अमर रहें, भारत विकास करता रहे। वंदे मातरम, भारत माता की जय। नमस्कार।